हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू ज्ञानमंजरी विद्यापीठ ऑनलाइन एजुकेशन। आई एम अभिषेक गोस्वामी। आई होप दैट यू ऑल आर फाइन एंड सेफ एट योर होम। सो इन द लास्ट लेक्चर वी हैव कंप्लीटेड अवर चैप्टर नंबर 5। आई होप यू अंडरस्टूड वेरी वेल अबाउट चैप्टर नंबर 5। एंड इन दिस लेक्चर वी आर गोइंग टू स्टार्ट अवर चैप्टर नंबर 9। एंड द नेम ऑफ द चैप्टर इट इज फंडामेंटल राइट्स, फंडामेंटल ड्यूटीज एंड डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसी। सो लेट्स गेट स्टार्ट द चैप्टर। सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स गेट द इंट्रोडक्शन ऑफ द चैप्टर। सो इन द प्रीवियस चैप्टर वी हैव स्टडीड इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, प्रीएम्बल एंड इम्पोर्टेंट पिल्लर्स एज वेल एज द स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स। इन दिस चैप्टर वी विल स्टडी अबाउट other important characteristics of constitution, that is fundamental rights, fundamental duties and directive principles of state policy. In the previous chapter humne constitution ka introduction dekha tha, jaise ki what is the meaning of preamble, what is the importance of preamble, then what are the important pillars that included in the preamble, and we have studied about specific characteristics of Indian constitution. But in this chapter we will learn about fundamental rights, fundamental duties and directive principles of state policy. So in this chapter first of all we will learn about human rights. So human rights are those rights which not only give a person his or her basic existence but also overall development in which society helps to construct an environment which enables him or her to grow. So human rights kya hota hai? Human rights are those rights which not only give a person his or her basic existence but also overall development in which society helps to construct an environment which enables him or her to grow. Human rights sirf rights hi nahi hai, basic existence ke liye jo person ko rights milte hai, ye only aise rights nahi hai, but overall development bhi person ka hona chahiye. Society usko help karegi, aisa environment create hoga jisse ki usko explore hone mein usko development acha ho, iske liye society bhi usko help karni chahiye. So in every democratic country, the citizens are conferred with basic rights. A person is not discriminated on the basis of caste, can experience the basic rights, and the protection of these rights are assured by the society and nation as well as. So, ye human rights, basic rights hame kaun provide karta hai? So, koi bhi country hogi, यहाँ पर सभी सिटीजन्स को बेसिक राइट मिले होंगे। एंड एज पर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में हमें कॉन्स्टिट्यूशन है, ये हमारे राइट्स को प्रोटेक्ट करने का काम करेगा। सो ह्यूमन राइट्स का मीनिंग क्या है कि अ पर्सन इज नॉट डिस्क्रिमिनेटेड ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट, कैन एक्सपीरियंस द बेसिक राइट्स, द प्रोटेक्शन ऑफ दीज राइट्स आर एश्योर्ड बाई सोसाइटी एंड नेशन एज वेल। The person by his birth owns rights which are his or her basic rights which are known as human rights. जैसे भी हमारा birth होगा उसी time से हमें rights मिलना start हो जाएगा। जो basic rights है हर person को, every person को ये होने ही चाहिए rights, तो इसी को हम बोलेंगे human rights. So United Nations General Assembly has declared human rights on 10th December 1948 and 10th December is celebrated as Human Rights Day. So United Nations General Assembly इसने declare किया था कि 10th December 1948 को हम मनाएंगे Human Rights Day, और उसी के बाद से हम देखें तो every year we are celebrated Human Rights Day on 10th December. From global announcement of human rights, certain basic and important human rights are added in the Constitution of India,
and thereby these rights are protected in a dignified way. Thus, those human rights which are included by Constitution of India are known as fundamental rights. तो हमारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में ये सभी राइट्स इंक्लूडेड हैं. हमें राइट टू एजुकेशन, राइट टू इंफॉर्मेशन, ऐसे कई सारे राइट्स हैं, राइट टू एक्सप्रेशन, राइट टू स्पीच, ये सभी राइट्स हमारे इंडिया में, और कॉन्स्टिट्यूशन हमें ये सभी राइट्स प्रोवाइड करेगा. और इन इंडिया ह्यूमन राइट्स आर नोन एज फंडामेंटल राइट्स. हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ह्यूमन राइट्स को नाम दिया गया है फंडामेंटल राइट्स. दिस ह्यूमन राइट्स प्रोक्लेम द ह्यूमन बींग्स टू लाइव इन अ डिग्निफाइड वे. ह्यूमन राइट्स से क्या होता है, ओवरऑल डेवलपमेंट होगा ह्यूमन बींग्स का. इससे क्या होगा, एक डिग्निफाइड लाइफ कोई भी पर्सन स्पेंड कर पाएगा. फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ ह्यूमन बींग द बेसिक नीड्स लाइक फूड, क्लोथ्स, shelter, education and health should be received in a dignified and respectable way. Democratic country allows its citizens to enjoy equal rights for multifaceted development. The state guarantees such a conducive environment wherein one has protection of fundamental rights, a true identity of डेमोक्रेटिक सिस्टम. ह्यूमन राइट्स, ह्यूमन राइट्स ये एश्योरेंस देता है कि सभी को अपनी बेसिक नीड्स फुलफिल करने का मौका मिलना चाहिए, जैसे कि फूड, क्लोथिस, शेल्टर, एजुकेशन एंड हेल्थ. ह्यूमन बींग एग्जिस्टेंस ऑफ फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ ह्यूमन बींग द बेसिक नीड्स शुड बी रिसीव्ड इन अ डिग्निफाइड एंड रिस्पेक्टेबल वे. और डेमोक्रेटिक कंट्री में सभी पर्सन को इक्वल माना जाता है. ऑल पर्सन आर इक्वल इन द डेमोक्रेटिक कंट्री, और सभी को इक्वल राइट्स प्रोवाइड किए गए हैं, एंड इट इज नोन एज फंडामेंटल राइट्स. सो लेट्स लर्न अबाउट फंडामेंटल राइट्स. द नेशन स्टेबिलिटी, प्रोटेक्शन ऑफ सिटीजन्स फ्रीडम एंड डेमोक्रेसी आर प्रोटेक्टेड थ्रू फंडामेंटल राइट्स. So there are six main rights, fundamental rights of our India. First of all, right to equality. Second, right to freedom. Third, right against exploitation. Fourth, right to freedom of religion. Fifth, cultural and educational rights. And sixth, right to constitutional remedies. So first of all, let's learn about right to equality. So equality before law and equal protection of law are included in the right to equality. This fundamental right is the major foundation of all other rights and privileges guaranteed to Indian citizens. Equality before law means law ke according sabhi equal hai. Rich person, poor person, koi हायर कास्ट का है, लोअर कास्ट का है, इसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा. लो के पॉइंट में सभी इक्वल हो गए. इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ. देन फंडामेंटल राइट हमें ये गारंटी देता है कि एवरी इंडियन सिटीजन, इसके पास ये राइट है कि आप अगर इक्वालिटी मेंटेन नहीं होगी तो आप उसके सामने एक्शन भी ले सकते हो. आप केस करोगे हाई कोर्ट में, अदर कोर्ट्स में, और आप अपने राइट्स के लिए आवाज भी उठा सकते हो. सो इट इज़ वन ऑफ द चीफ गारंटीज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. दस इट इज इम्पेरेटिव दैट एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया हैज़ ईजी एक्सेस टू द कोर्ट्स टू एक्सरसाइज हीज और हर राइट टू इक्वालिटी. मैंने आपको बताया इसी तरीके से इंडिया का कोई भी सिटीजन अगर उसका डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है तो वो कोर्ट में जाके अपनी प्रोसेस को आसानी से कंप्लीट कर सकता है. अकॉर्डिंग टू दिस राइट, नो पर्सन शैल बी शोन फेवरेटिज्म ऑन द बेसिस ऑफ कलर, कास्ट, क्रीड, लैंग्वेज एक्सेट्रा. सो फंडामेंटल राइट, इसमें भी राइट टू इक्वालिटी,
ये कभी भी फेवरेटिज्म को फेवर नहीं करेगा. मीन्स ऑन द बेसिस ऑफ कलर, कास्ट, क्रीड, लैंग्वेज. मीन्स कोई कलर के बेसिस के ऊपर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, फेवरेटिज्म नहीं होगा, कोई कलर के मुताबिक फेवर भी कोई पर्सन को नहीं करेगा. कास्ट कोई भी हो बट फेवरेटिज्म नहीं देखने को मिलेगा. क्रीड, लैंग्वेज, तो डिस्क्रिमिनेशन ये 4 पॉइंट के ऊपर कभी भी नहीं होगा. लो इज इक्वल टू ऑल, सभी के लिए लो इक्वल है. भले ही वो प्राइम मिनिस्टर हो या फिर प्रेसिडेंट हो, उसी के लिए भी लो इज इक्वल. फ्रॉम द प्यून टू द प्राइम मिनिस्टर, इफ दे एक्ट अगेंस्ट लो, दे आर ट्रीटेड इक्वली एंड आर बाउंड टू द जनरल कोर्ट ऑफ लॉ. हाउएवर द प्रेसिडेंट एंड गवर्नर्स हैव सर्टेन प्रिविलेजेस. सो बात करें कि प्यून से लेकर प्राइम मिनिस्टर, सभी के लिए लो सेम है, सभी को इक्वली ट्रीट किया जाएगा. सभी जनरल कोर्ट में जाके अपना कोई भी केस है ये फेस कर सकता है. बट इन सम केसेस प्रेसिडेंट एंड गवर्नर्स हैव सर्टेन प्रिविलेजेस. सो इन ईच एंड एवरी सर्कमस्टेंस द लॉ शुड प्रिवेल इक्वली. देयर शुड बी नो डिस्क्रिमिनेशन और स्पेसिफिक फेवरेटिज्म शोन टू एनी पर्टिकुलर पर्सन और क्लास. एवरी लॉ शुड बी इक्वली डिसएमिनेटेड. एवरी पर्सन शैल हैव इक्वल एडमिटेंस टू पब्लिक प्लेसेस लाइक शॉप्स, रेस्टोरेंट्स, होटल्स, पब्लिक एनवायरमेंट प्लेसेस. हैव इक्वल एक्सेस टू रोड्स एंड लेक्स एंड यूज ऑफ पब्लिक वेल्स एंड बाथिंग घाट्स. सो डिस्क्रिमिनेशन कभी नहीं होगा, सभी को इक्वली ट्रीट किया जाएगा, फेवरेटिज्म को फेवर नहीं किया जाएगा. देन बात करें कि शॉप से, रेस्टोरेंट से, होटल से, पब्लिक एंटरटेनमेंट प्लेसेस, यहाँ पर सभी को इक्वल एक्सेस मिलना चाहिए. हाउएवर द स्टेट हैज़ द राइट टू मेक एनी स्पेशल अरेंजमेंट फॉर वुमन एंड चिल्ड्रन और फॉर द डेवलपमेंट ऑफ एनी सोशली और इको सॉरी एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास और शेड्यूल्ड कास्ट एंड शेड्यूल्ड ट्राइब्स. सो हम बात करें कि इक्वालिटी है बट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में स्पेशल अरेंजमेंट भी देखने को मिलेगा फॉर द वुमन एंड चिल्ड्रन. एंड जो सोशली बैकवर्ड है, शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब्स से बिलोंग करते हैं, उसके लिए भी कुछ ऐसे स्पेशल प्रोविज़न देखने को मिलेंगे कि जहाँ पर हम इस कास्ट को, बैकवर्ड क्लास को थोड़ा सा फेवर भी करेंगे. नो सिटीजन शैल बी डिस्क्रिमिनेटेड ऑन द बेसिस ऑफ रेस, कास्ट, रिलीजियन, क्रीड, डेसेंट और प्लेस ऑफ बर्थ इन रिस्पेक्ट ऑफ एनी गवर्नमेंट सर्विसेज एंड हायर एजुकेशन अंडर द स्टेट. नो सिटीजन शैल बी डिस्क्रिमिनेटेड, कोई भी सिटीजन को डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा ऑन द बेसिस ऑफ रेस, कास्ट, रिलीजियन, क्रीड, डेसेंट और प्लेस ऑफ बर्थ. देन इन मैटर्स ऑफ स्टेट पब्लिक सर्विसेज, इक्वल अपॉर्चुनिटीज हैव टू बी ऑफर्ड टू ऑल द सिटीजन्स. स्टेट पब्लिक सर्विसेज, कोई भी गवर्नमेंट जॉब होगी तो यहाँ पर भी इक्वल अपॉर्चुनिटीज मिलेगी सभी पर्सन को. हाउएवर द स्टेट इज गिवन परमिशन टू मेक डिसीजन रिगार्डिंग रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशंस फॉर सेड सर्विसेज. देन एज अ गारंटी टू सोशल जस्टिस एंड पर्सनल डिग्निटी, अनटचेबिलिटी इज एबोलिश्ड एंड इट्स प्रैक्टिस इन एनी फॉर्म इज प्रोहिबिटेड एंड अ पनिशेबल ऑफेंस. सो सोशल जस्टिस और पर्सनल डिग्निटी को ध्यान में रखते हुए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें गारंटी दी है कि अनटचेबिलिटी को एबोलिश किया जाएगा. अगर कोई अनटचेबिलिटी करेगा तो उसको उसको पनिश किया जाएगा. एंड अनटचेबिलिटी इज प्रोहिबिटेड, इज बैन इन अवर इंडिया. टाइटल्स एंड इफिथेट्स विच क्रिएट आर्टिफिशियल डिस्क्रिमिनेशंस इन द
सोसाइटी हैव बीन रिमूव्ड, मीन्स कोई भी पर्सन जिसको ताज मिला सॉरी टाइटल्स मिला हुआ है, तो ये सभी नेम्स भी आर्टिफिशियल डिस्क्रिमिनेशन करेंगे, जैसे कि द एडजेक्टिव्स यूज्ड बिफोर नेम्स लाइक सर, दीवान जी, राय बहादुर आर रिमूव्ड। जैसे कि हम सब जानते हैं कि कभी कभी ऐसे नेम्स यूज होते हैं लाइक सर, दीवान जी, राय बहादुर, तो ये सभी नेम्स को रिमूव किया गया। आफ्टर इंडिपेंडेंस ऑफ द गवर आफ्टर द इंडिपेंडेंस गवर्नमेंट इन ऑर्डर टू फैसिलिटेट स्पेशल कॉन्ट्रीब्यूशंस एंड अचीवमेंट्स ऑफ इंडिविजुअल्स इन वेरियस फील्ड्स गिव्स स्पेशल अवार्ड्स लाइक भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री। परमवीर चक्र इज अवॉर्डेड इन मिलिट्री सर्विसेज। एडजेक्टिव्स लाइक जनरल, मेजर, चीफ मार्शल, फील्ड मार्शल आर एडेड बिफोर नेम्स इन मिलिट्री सर्विसेज विच इज नॉट कंसिडर्ड एज अ वायलेशन ऑफ राइट टू इक्वालिटी। एज वी डिस्कस इन अलियर लाइक नेम्स आर रिमूव्ड लाइक सर, दीवान जी, राय बहादुर, बट हमारे इंडिया में 4 ऐसे सिविलियन अवॉर्ड है जैसे कि भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण एंड पद्मश्री। तो कोई भी भारत रत्न अवॉर्ड विनर होगा वो अपने नेम के आगे भारत रत्न लिख सकता है। देन बात करें कि जनरल है, आर्मी जनरल, मेजर है, चीफ मार्शल है, फील्ड मार्शल है, तो ये भी अपने नेम के आगे जनरल, मेजर, चीफ मार्शल, फील्ड मार्शल, ये टाइटल को उसके नेम के आगे लगा सकता है एंड इससे कोई राइट टू इक्वालिटी का वायलेशन नहीं होगा। द एम ऑफ दिस राइट इज टू फॉर्म एन इक्विटेबल सोसाइटी एंड देयर बाय इस्टेब्लिश रूल ऑफ लॉ इन इंडिया। सो ये सभी पॉइंट्स हमने जो डिस्कस किए इससे हमारे सोसाइटी में इक्वालिटी मेंटेन होती है। टू प्रोवाइड स्पेसिफिक सर्विसेज टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्रुप्स एंड क्लासेस देयर कैन बी डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोविजंस अंडर द लॉ। फॉर एग्जांपल्स देयर आर डिफरेंट लॉज फॉर एडवोकेट्स, डॉक्टर्स, टीचर्स, इंश्योरेंस एजेंसीज, वुमन, जुवेनाइल्स। Then the principle of equal pay for equal work is also a part of this article. So, हम बात करें कि provide specific services to different types of group or classes. There can be different type of provisions under the law. हमारे इंडिया में कुछ ऐसी services है, specific services के according उसके कई सारे specific provision भी देखने को मिलेगी, जैसे कि advocates के अलग provisions और laws हो गए, डॉक्टर्स के लिए अलग लॉ बनाए गए होंगे, टीचर्स, इंश्योरेंस, एजेंसी, वुमन, जुवेनाइल, ये सभी केसेस, सभी पॉइंट्स के लिए डिफरेंट लॉज भी देखने को मिलते हैं। एंड द प्रिंसिपल ऑफ इक्वल पे फॉर इक्वल वर्क इज आल्सो अ पार्ट ऑफ दिस आर्टिकल। इक्वल पे फॉर इक्वल वर्क, इन द अर्लियर टाइम क्या होता था कि जो वुमन होती थी उसको मैन से काफ़ी कम पैसे मिलते थे, बट After this principle, after this law, like equal pay for equal work, जब से ये apply हुआ है in the constitution, अब से कोई differentiation नहीं होगा man and woman का, सभी को equal pay दिया जाएगा for the equal work. Then let's move to next point and it is right to freedom. So the constitution of India provides the citizens of India 6 types of freedom which are as under: freedom of speech and expression, second, to assemble peacefully without arms, third, to form associations or unions, fourth, to move freely throughout the territory of India, to reside, settle and in any part of the territory of India, and sixth, to practice any profession or to carry on any occupation, trade or business. Constitution of India provides the citizens of India 6 type of freedom. ये 6 type की freedom हमें सभी Indians को मिली हुई है,
जैसे कि फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन, आप कुछ भी बोल सकते हो, आप कुछ भी एक्सप्रेस कर सकते हो। सेकंड, टू असेंबल पीसफुली विदाउट आर्म्स, हम कोई भी एक प्लेस पे असेंबल हो सकते हैं, इकट्ठा हो सकते हैं, बट पीसफुली कोई भी असेंबली होगी, असेंबल हम करेंगे, ये होना चाहिए। विदाउट आर्म्स, आर्म्स का कोई यूज़ नहीं करना है इन द असेंबली। टू फॉर्म एसोसिएशंस और यूनियंस, हम कोई भी एसोसिएशन या फिर यूनियन हमारा बना सकते हैं। टू मूव फ्रीली थ्रू आउट द टेरिटरी ऑफ इंडिया, इंडिया की कोई भी टेरिटरी होगी, हम यहाँ पर फ्रीली मूव कर सकते हैं। फिफ्थ, टू डिसाइड एंड सेटल इन एनी पार्ट ऑफ द टेरिटरी ऑफ इंडिया, इंडिया के कोई भी टेरिटरी पे हम रह सकते हैं, सेटल भी हो सकते हैं। टू प्रैक्टिस एनी प्रोफेशन और टू कैरी एनी ऑक्यूपेशन, ट्रेड और बिजनेस, हम कोई भी प्रोफेशन पे ज्वाइन हो सकते हैं, कोई भी ऑक्यूपेशन, कोई भी ट्रेड एक्टिविटी, कोई भी बिजनेस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सो दिस ऑल आर फ्रीडम दैट गिवन बाय द कॉन्स्टिट्यूशन। दिस राइट्स आर ऑफ अटमोस्ट इम्पोर्टेंस फॉर द ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ पर्सनालिटी एंड एक्सप्रेशंस ऑफ इंडियन सिटीजन्स, फॉर द हारमोनियस वर्किंग ऑफ डेमोक्रेसी, अ हेल्दी लाइफ स्टाइल। एनी इंडिविजुअल कैन नॉट एक्सरसाइज दिस फ्रीडम ऑटोनोमसली एंड इन रिस्पॉन्सिबिलिटी। सो ये राइट्स से हमारे सभी सिटीजन का ओवरऑल डेवलपमेंट होगा, सभी अपने एक्सप्रेशन को एक्सप्लोर कर पाएंगे, सोसाइटी में हारमोनी देखने को मिलेगी और हेल्दी लाइफस्टाइल आसानी से स्पेंड कर सकते हैं ऑल द सिटीजन्स। एंड ये फ्रीडम से मींस ये जो राइट है, इससे कोई ऑटोनॉमसली और इरिस्पॉन्सिबिलिटी एस्टाब्लिश नहीं होती। द स्टेट कैन नॉट कंट्रोल सॉरी स्टेट कैन कंट्रोल एंड लिमिट दिस राइट टू फ्रीडम इफ दे गो अगेंस्ट द वेलफेयर, पीस, सिक्योरिटी ऑफ द सोसाइटी। दिस हैज़ बीन क्लियरली मैंशन इन द कॉन्स्टिट्यूशन, इट हैज़ स्टेटेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन हाउ द राइट्स आर एक्सरसाइज। राइट्स हमें फ्रीडम मिली हुई है कि हम कोई भी स्पीच दे सकते हैं, मीन्स कुछ भी बोल सकते हैं, कुछ भी एक्सप्रेस कर सकते हैं, असेंबल हो सकते हैं, पीसफुली यूनियन बना सकते हैं, एसोसिएशन बना सकता है, बट स्टेट कैन कंट्रोल एंड लिमिट दिस राइट टू फ्रीडम इफ दे गो अगेंस्ट द वेलफेयर, पीस एंड सिक्योरिटी ऑफ द सोसाइटी। बट ऐसी स्पीच हम नहीं दे सकते कि जिससे हमारे स्टेट को नुकसान हो, जैसे कि कोई हेट स्पीच हम पब्लिकली नहीं बोल सकते। देन हम बात करें कि असेंबल हो सकते हैं, बट इससे कोई अदर पर्सन को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, जैसे कि रोड को कवर नहीं करना है। हमें असेंबल कहाँ होना है, पब्लिक प्लेसेस पे होना होगा असेंबल, रोड को कवर करके नहीं रखना है। तो कुछ ऐसे पॉइंट्स है जहाँ पर स्टेट हमारे फ्रीडम को, हमारे राइट टू फ्रीडम के पॉइंट्स को कंट्रोल भी करती है, क्योंकि ये हमारे स्टेट के वेलफेयर, पीस और सिक्योरिटी के अगर अगेंस्ट होगा तो ये स्टेट को भी काफ़ी नुकसान होगा। दिस हैज़ बीन क्लियरली मैंशन इन द कॉन्स्टिट्यूशन एंड इट हैज़ बीन स्टेटेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन हाउ द राइट्स आर एक्सरसाइज्ड। एंड ये सभी बातें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऑलरेडी मैंशन की गई है। Then Indian citizens have been given in the freedom of speech and expression. This can be expressed either orally, verbally or through the gestures. But that does not provide for exercising these rights in unlimited and unrestrained manner. मैंने आपको यही बताया था कि सभी citizens को ये rights है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, बट हमें ये राइट्स का गलत फायदा नहीं उठाना है, जैसे कि एक्सरसाइजिंग दिस राइट्स इज अनलिमिटेड एंड अनरेस्ट्रेंड मैनर, ये एक इनलीगल काम होगा।
हमें ये सभी फ्रीडम मिली हुई है, बट हमें अनलिमिटेड और अनरिस्ट्रेंड होके इसका यूज़ नहीं करना है। सर्टेन नेसेसरी कंट्रोल एंड लिमिटेशन हैव बीन स्टेटेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन। द स्टेट कैन पुट रिक्वायर्ड कंट्रोल थ्रू लॉ एंड ऑर्डर फॉर मेंटेनिंग द यूनिटी एंड इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया, सेफ्टी ऑफ स्टेट फॉर एमिकेबल रिलेशन विद फॉरेन नेशंस, पब्लिक मैनेजमेंट, पब्लिक पीस, कंप्रोमाइज, सेफ्टी, मॉरेलिटी, डिसिप्लिन, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, डिफेमेशन एंड प्रोवोकिंग वायलेंस फॉर क्राइम। तो ये सभी पॉइंट्स पे हम हमारे राइट्स को, हमारे फ्रीडम को कंट्रोल भी कर सकते हैं। जैसे कि हमारी यूनिटी एंड इंटीग्रिटी को अगर खतरा होगा तो हमारी स्टेट गवर्नमेंट या फिर नेशनल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट ये राइट को, ये फ्रीडम को वापस भी ले सकते हैं। देन इट इज़ द अथॉरिटी ऑफ जुडिशरी वेदर दिस मैनी लिमिटेशंस आर अप्रोप्रिएट और इनअप्रोप्रिएट। द पर्पस बिहाइंड द फ्रीडम ऑफ प्रेस थ्रू विच आइडियाज एंड ओपिनियंस पुट फोर्थ बट पब्लिक वेलफेयर हैज नॉट बीन सेपरेटली मेंशन, इट कैन बी इंक्लूडेड इन द राइट टू एक्सप्रेशन। द लेटेस्ट अमेंडमेंट ऑफ 2009 इन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कन्फर्स फ्री एंड कंपल्सरी प्राइमरी एजुकेशन फॉर द चिल्ड्रन बिटवीन 6 to 14 ईयर्स। इफ अ पर्सन इज नॉट कन्विक्टेड फॉर अ क्राइम देन ही कैन नॉट बी सेंटेंस टू पनिशमेंट और मोर पनिशमेंट देन वन prescribed by the law, cannot be given the punishment more than once, cannot be given to same convicted person. First of all, 2009 में RTE Act आया था and ये act क्या कहता है कि free and compulsory primary education सभी children को दिया जाएगा between 6 to 14 years. अगर कोई children जिसको पढ़ना है उसकी एज 6 टू 14 इयर्स के बीच में, तो उसकी रिस्पांसिबिलिटी होगी गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट कंपलसरी उसको और फ्री में प्राइमरी एजुकेशन प्रोवाइड करेगी। अगर कोई पर्सन है, इफ अ पर्सन इज नॉट कन्विक्टेड फॉर अ क्राइम देन ही कैन नॉट बी सेंटेंस्ड टू पनिशमेंट और मोर पनिशमेंट देन द वन प्रिस्क्राइब्ड बाय द लॉ, कैन नॉट बी गिवन द पनिशमेंट मोर देन वंस, कैन नॉट बी गिवन टू सेम कन्विक्टेड पर्सन। अगर कोई पर्सन जिसने कोई क्राइम किया है उसके लिए उसको पनिशमेंट मिल गई है, एक ही क्राइम के लिए एक बार पनिशमेंट मिल चुकी है, तो सेम यही क्राइम के लिए उसको सेकेंड टाइम पनिशमेंट नहीं मिलेगी। सपोज हम एग्जाम्पल लेते, कोई एक पर्सन है जिसको हाई कोर्ट ने पनिशमेंट दी थी एंड ये पनिशमेंट उसने कंप्लीट कर ली थी, देन सुप्रीम कोर्ट कोई पनिशमेंट देगी तो अगेन उसको कोई पनिशमेंट नहीं करनी होगी। मींस इफ अ पर्सन इज नॉट कन्विक्टेड फॉर अ क्राइम देन ही कैन नॉट बी सेंटेंस टू पनिशमेंट और मोर पनिशमेंट देन वन प्रिस्क्राइब्ड बाय द लॉ, कैन नॉट बी गिवन द पनिशमेंट मोर देन वंस, कैन नॉट बी गिवन टू सेम कन्विक्टेड पर्सन। No individual can be deprived of his life and liberty except by the procedure of law. No one can be arrested without being told the ground for such arrest. If arrested, the person has the right to defend himself or herself by a lawyer or his or her choice. An arrested person has to be brought before the nearest magistrate within 24 hours. सो हमारे इंडिया की बात करें तो सभी को अपनी लाइफ और लिबर्टी को, लाइफ और लिबर्टी होनी चाहिए। कोई भी पर्सन अपनी लाइफ इंडिविजुअली जी सकता है, कोई उसको प्रेशराइज नहीं कर सकता, देन विदाउट कोई एविडेंस के बिना उसको हम अरेस्ट भी नहीं कर सकते। अगर उसको अरेस्ट किया जाएगा तो उसके सामने हम उसको डिफेंड भी कर सकते हैं, लाइक लॉयर हो बना के
ये केस ये पॉइंट को डिफेंड भी कर सकते हैं, राइट टू डिफेंड। एंड अगर हमें अरेस्ट किया गया है तो हम 24 आवर्स में हमें बेल भी मिल सकती है। विदाउट द परमिशन नो इंडिविजुअल कैन बी केप्ट इन कस्टडी। एज पर द प्रोहिबिशन एक्ट द पर्सन अंडर अरेस्ट विल नॉट बी एप्लीकेबल टू एफोरसेड मैटर्स। प्रिवेंटिव डिटेंशन। इफ द स्टेट एंटिसिपेट्स एनी क्रिमिनल डीड और एक्टिविटी फ्रॉम एनी पर्सन देन एज अ प्रिकॉशनरी मेजर दैट पर्सन कैन बी डिटेन्ड बाई द स्टेट अंडर द प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट। दिस एक्ट इज नॉट टू पनिश अ कन्विक्ट बट टू स्टॉप हिम फ्रॉम डूइंग एनी क्रिमिनल एक्टिविटी अगेंस्ट द स्टेट सोसाइटी और इंडिविजुअल। अंडर दिस एक्ट अ पर्सन कैन बी डिटेन्ड not more than 3 months. The detention or order can be cancelled based on opinion of the judges of Supreme Court or members of the advisory board. The state can decide the terms of detention. So preventive detention की बात करें तो under the Preventive Detention Act ये हमें पता चलता है कि कोई एक person है, कोई एक convict है जिसको पनिश नहीं किया जाएगा बट उसको डिटेंशन सेंटर में भेजा जाएगा। उसकी क्रिमिनल एक्टिविटी को स्टॉप करने के लिए, उसको सुधारने के लिए, उसको पनिश नहीं बट उसको डिटेंशन सेंटर में भेजा जाएगा। अंडर दिस एक्ट पर्सन कैन बी डिटेन नॉट मोर देन 3 months और उसको 3 months से ज़्यादा डिटेन भी नहीं करना है। पनिशमेंट नहीं होगी, ओनली उसको डिटेन करना होगा फॉर द 3 months। उससे ज़्यादा हम डिटेन नहीं कर पाएंगे। इससे क्या होगा, स्टेट सोसाइटी और एनी इंडिविजुअल को कोई भी क्रिमिनल खतरा होगा तो ये अगर हम कोई भी सस्पिशियस पर्सन है तो उसको हम डिटेन कर सकते हैं। इससे क्या होगा, हमारी सोसाइटी स्टेट को सेफ्टी मिलेगी। सो दिस इज अबाउट अवर टूडेज लेक्चर। इन दिस लेक्चर वी हैव started our chapter number 9. I hope you understood very well about all the points of this lecture, and if you have any doubts regarding this lecture you can ask me anytime. So now this is end of the video. In the next video we will move further in the chapter. So have a nice day and thank you for watching this video.